वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल न्यू स्पार्क ऑटो इलेक्ट्रिक वर्क्स। आज हम आए हैं मातोश्री ऑटो गैरेज बिटा। यहाँ पे इनके पास एक जीतो आया है जिसमें एरर बन रहा है डीएफ का एरर है। इसका हम काम करेंगे आज XT70 से। इसमें एरर बन रहा है डीएफ एरर नो स्टार्ट 46 किलोमीटर्स। अब हम करते हैं इसको अपना XT70 कनेक्ट। पहले हम जाएंगे डायग्नोसिस में, उसके बाद जाएंगे महिंद्रा डायग्नोस्टिक, BS6, MD1, अदर्स में जाएंगे, ऑटोमेटिक स्कैन, डायग्नोसिस में जाएंगे, रीड फॉल्ट कोड करेंगे। इसमें इंडोसमेंट के 3 कोड हैं और इसके साथ में एक डीएफ टैंक लेवल सिग्नल लाइन हाई, एक DTC बता रहा है। इसके रिलेटेड हम चेक करेंगे डीएफ का सिग्नल लाइन कहाँ पे डैमेज है, क्या जो डीएफ का लेवल है जो जहाँ पे हमारा जो एरर है 46 किलोमीटर, इसकी वजह से बना है। पहले हम इसका काम करेंगे। यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे जो है हमारा मोटर जो है नीचे से घिसा हुआ है। देखते हैं कहाँ डैमेज है क्या। ये अपना जो कपलर है ये मोटर वाला है और ये सेंसर का है। यहाँ पे दिख रहा है वायरिंग कटा हुआ है। यहाँ पे देख रहे हैं जो वायर है कटा हुआ है, इसको हम रिपेयर करेंगे। इसको हम रिपेयर कर रहे हैं। वायरिंग शॉर्ट हुई थी इसकी, कट हुआ था, घिसने की वजह से ना मोटर ही पूरा घिस गया है। इसकी वजह से वायर का जो कपलर का जो वायर है वो कट हुई थी। उसको हम रिपेयर कर रहे हैं। हमारे मातोश्री ऑटो गैरेज के ओनर है रामकृष्ण मिस्त्री। इसको हम टेप करेंगे और फिटिंग करके चेक करेंगे। वायरिंग हमने रिपेयर कर ली है, देख सकते हैं वायरिंग रिपेयर की है। अब देखते हैं हम इसमें DTC क्लियर करके देखते हैं डीएफ का टैंक लेवल बता रहा है या नहीं। DTC चेक करते हैं। DTC सब हिल में जा चुकी है, क्लियर करेंगे। यस, ओके, देख सकते हैं DTC कुछ भी नहीं है। ओके, फॉल्ट कोड चेक करेंगे, फॉल्ट कोड कुछ भी नहीं है। चेक करेंगे, स्पेशल फंक्शन में जाएंगे, SR में जाएंगे, डीएफ टैंक लेवल चेक करेंगे। देख सकते हैं हमारा डीएफ टैंक लेवल जो है 3089.70 किलोमीटर बता रहा है। हमारा एरर भी जा चुका है। वायर कटने की वजह से हमारा DTC बना हुआ था। इसको हम करेंगे, रीजनरेशन करेंगे, ओके करेंगे, यस करेंगे। हमारा कंडीशन जो है अचीव नहीं है, इसको रीकंडीशन करके हम चेक करेंगे। इसी तरह हमारा जो एरर था वो जा चुका है। अब देखते हैं हम हमारा कंडीशन अचीव हुआ है कि नहीं। गाड़ी को थोड़ा सा हमने हिट किया है, ड्राइव करके आए हैं। MD1, अदर्स, ऑटोमेटिक स्कैन, डायग्नोसिस, स्पेशल फंक्शन, डीएफ सर्विस रीजनरेशन ओके करेंगे, यस करेंगे। देख सकते हैं हमारा कंडीशन जो है पूरा अचीव हो चुका है। अब हम करेंगे ओके, यस करेंगे। ये हमारा सर्विस रीजनरेशन स्टार्ट हो चुकी है। देख सकते हैं गाड़ी का नॉइज़ साउंड में चेंज है। 2000 RPM पर गाड़ी रहेगा। इसके लिए कम से कम 20 से 25 मिनट का वक्त लेगा ये। डीपीएफ रीजनरेशन कंप्लीट हो रहा है। डीपीएफ कूलिंग डाउन प्रोसेस चालू है। 1 से 2 मिनट वक्त लेगी।
इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है, रूटीन इज सक्सेसफुल। फिर से हम SCR राइट वन में जाएंगे और DF टैंक लेवल चेक करेंगे। देख सकते हैं हमारा DF टैंक लेवल, अभी हमने DF फिल किया है इसमें। उसके बाद जो है DF टैंक का लेवल जो है 6251 किलोमीटर हुआ है और हमारा एरर भी कम्प्लीटली जा चुका है। डैशबोर्ड में कोई लैंप ऑन नहीं है, OBD भी ऑन नहीं है और हमारा इंजन लैंप भी ऑन नहीं है। इस तरह से हमारा XT70 से जो है DF एरर का जो काम है कंप्लीट हो चुका है। ऐसे मोर इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।